नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको जितिया व्रत की कथा सुनाएंगे। एक समय की बात है जब भगवान श्री कृष्ण द्वारिकापुरी में निवास करते थे। उस समय एक ब्राह्मण भी द्वारिका में रहता था। उसके 7 पुत्र उत्पन्न हुए और 7 ही पुत्र बचपन में ही मर गए। इस दशा को देखकर वो ब्राह्मण बहुत दुखी रहता था। एक दिन वो भगवान श्री कृष्ण के पास गया और कहने लगा, हे भगवान, आपके राज्य में आपकी कृपा से मेरे 7 पुत्र हुए, परंतु कोई भी जीवित नहीं बचा। ये क्या हो रहा है? कृपया इसका कारण बताइए। यदि आप अपने राज्य में मुझे दुखी देखना नहीं चाहते तो इसका कोई उपाय तो होगा। कृपा करके मुझे बताइए। तब भगवान श्री कृष्ण बोले, हे ब्राह्मण, सुनो। इस बार तुम्हारे जो पुत्र होगा उसकी आयु 3 वर्ष की होगी। उसकी उम्र बढ़ाने के लिए तुम भगवान सूर्य नारायण का होने वाला पुत्रजीवी व्रत धारण करो। तुम्हारे पुत्र की आयु अवश्य बढ़ेगी। ब्राह्मण ने वैसा ही किया। जब वो सहपरिवार हाथ जोड़कर भगवान सूर्य नारायण से विनती कर रहा था, सूर्य देव विनती सुनो, पाऊं दुख अपार, उम्र बढ़ाओ पुत्र की, कहता बारंबार। इतना सुनते ही सूर्य देव का रथ वहीं रुक गया। ब्राह्मण की विनती से प्रसन्न होकर भगवान सूर्य ने अपने गले से एक माला ब्राह्मण के पुत्र के गले में डाल दी और आगे चले गए। थोड़ी देर में यमराज उस ब्राह्मण पुत्र को लेने वहां आ गए। यमराज को देखकर ब्राह्मण और ब्राह्मणी श्री कृष्ण को झूठा कहने लगे। भगवान श्री कृष्ण ने अपना अपमान होते देखा तो तुरंत सुदर्शन चक्र लेकर वहां आ गए और बोले, इस माला को यमराज के ऊपर डाल दो। इतना कहते ही ब्राह्मण उस माला को उठाने लगा कि यमराज डर कर भाग गए, परंतु वहां यमराज की छाया खड़ी रही। ब्राह्मण ने उस फूल की माला को छाया पर फेंक दिया, जिसके फलस्वरूप वो छाया शनि के रूप में आकर भगवान श्री कृष्ण से प्रार्थना करने लगी। भगवान श्री कृष्ण को शनि के ऊपर दया आ गई और उसे पीपल के वृक्ष पर रहने के लिए कह दिया। तभी से शनि की छाया पीपल के वृक्ष पर निवास करने लगी। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण ने उस ब्राह्मण के पुत्र की उम्र भी बढ़ा दी। हे भगवान, जिस तरह आपने उस ब्राह्मण के पुत्र की रक्षा की, उसकी उम्र बढ़ाई, वैसे ही इस व्रत को करने वाले, इस कहानी को कहने वाले और सुनने वाले सबके पुत्रों की रक्षा करना, उनको चिरंजीव होने का आशीर्वाद प्रदान करना। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय। सूर्य नारायण भगवान की जय।